हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग इस आशा करता हूँ लोग पड़ गया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमिल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास वीवो का Y56 डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी वीवो का Y56 5G तो लोग कमेंट करना कि हमारे पास में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं स्पोको 100% फिक्स करूँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना चाहिए। यहाँ पर पहली बार आए उस सब आप लेना, हम ऐसे इन्फॉर्मेशन भी लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट कर रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस यहाँ पर रीजन कुछ हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है हमारे स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, हमारे स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही है, हमारा मोबाइल पानी में कुछ का स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। कोई भी सवाल आपको इस वीडियो को एंड तक पहुँच करना है। सबसे पहली बात तो आपको जाना है सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग के अंदर आओगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसका नाम है शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी। इस पर आपको क्लिक करना है सबसे नीचे आके। एंड जैसे आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसका नाम है एसेसिबिलिटी। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे कैसे यहाँ पर एसेसिबिलिटी पे आओगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, नीचे आना है आपको हेयरिंग एनहेंसमेंट के नीचे ऑडियो एडजस्टमेंट। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। आपको सिर्फ और सिर्फ ध्यान देना है ऑडियो बैलेंस। आपको चेक करना है कि लेफ्ट की साइड है कि राइट की साइड है। यहाँ से क्या कर सकते हो, आप स्पीकर को बंद भी कर सकते हो। अगर दो स्पीकर है तो एक को बंद कर पाओगे, एक स्पीकर होता है तो किसी एक को स्पीकर को बंद कर पाओगे। लेफ्ट या राइट करके देख लेना, ठीक है। ये स्पीकर की सेटिंग है, ठीक है। ऑडियो बैलेंस तो आपको करना क्या है, इसे चेक करना लेफ्ट है कि राइट है। तो आपको इसे बीच बीच में लगा देना, प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में से साउंड आने लगेगा। आप किसी भाई का सवाल होगा भाई हमारा तो ऑलरेडी बीचों बीच में लगा था फिर भी साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, तो आपको लेफ्ट या राइट करने के बाद अगर बीचों बीच में था तो दोबारा से दोबारा से बीच में लगा देना, यानी कि एक बार हिला देना, अपडेट कर देना। अपडेट होने के बाद ये प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। देन आपको आना है बैक। इस सेटिंग को फॉलो करोगे आपका स्पीकर में साउंड आने लगेगा। अगर कोई भी रुकावट होगी अंदरूनी तो हट जाएगी, ठीक है। सबसे पहली बात। दूसरी बात, आपको एक गूगल पे जाना है, किसी भी गूगल पे, ठीक है। कोई भी ब्राउजर हो किसी पे चले जाना है और यहाँ पर आपको आके सर्च करना क्लियर स्पीकर। जैसे आप इतना सर्च करोगे क्लियर स्पीकर, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर। सबसे फर्स्ट नंबर पे इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, ये बटन सा दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। हालांकि यहाँ पर ऐड वगैरह दिखाई देंगे आपको थोड़ी देर में, क्योंकि वेबसाइट बिल्कुल फ्री है। देखो एक नीचे से ऐड आ गया, तो आपको ऐड पर ध्यान नहीं देना, ठीक है। हम ऐड को हटा देते हैं। आपको इस पर क्लिक करना है, काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा आपको स्पीकर में निकाल कर फेंक देगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। चलिए हम क्लिक करते हैं इस पर। तो आप ऐसे क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा। इस पर क्लिक करने से ही ऑन होगा, इस पर क्लिक करने से ही ऑफ होगा, इस चीज़ का ध्यान रखें। एंड आपके स्पीकर में से धूल मिट्टी निकल कर चली जाएगी। एंड पता नहीं आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, क्योंकि मुझे नहीं आया। मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है, मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा। अगर नहीं आया होगा बाई चांस तो आप इस पर क्लिक करके साउंड को, काफ़ी लाउड होगा, धूल मिट्टी वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। तो इस सेटिंग को फॉलो करोगे आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना चाहिए। यहाँ पर पहली बार आए सब पाइप कर लेना। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।